बेजा धीरे धीरे काम करते हो बे साला, 12 बज गए। अब कितनी धूप हो गई है, अब धूप से तू पूरा काला से खा रहा है साला, सूखने भी नहीं दे रहा है उनको। चलो सूखने के बाद खाना ना, कितना खाते हो तो। नीचे से झुक के आना बे, नहीं तो लटकोगे वहां पे। चलो लो चिप्स, ऐसा एक एक करके इस पे पूरा बिछाना है, ठीक है, ताकि सूख जाए अच्छे से एकदम। अबे साले तेरे दिमाग में गोबर भरा है क्या? गोबर तेरे को बोल रहा हूँ एक एक रख करके तो फेंक रहा है वहां पे।